नमस्कार, मैं हूँ शिवानी और आप देख रहे हैं न्यूज़ 11। पुलवामा में आतंकी गतिविधियों को जिस तरह से आए दिन बढ़ चढ़ के अभी भी सामने आ रही हैं, वहीं पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने तो इसे सिरे से नकार दिया। लेकिन कहीं ना कहीं पाकिस्तानी युवाओं में अंदर भारतीय नागरिकों के प्रति एक प्रेम देखने को मिला है। जहां आज एक तस्वीरें वायरल हो रही है, उसमें ये साफ लिखा हुआ है कि वो एक पाकिस्तानी है, लेकिन कहीं ना कहीं उन्हें गतिविधियों से ऐतराज़ है। कहीं ना कहीं ये साफ पता चलता है कि वो भी कहीं ना कहीं उब चुके हैं पाकिस्तानी आतंकवादियों के बारे में सुन के, या ये कहे कि कहीं ना कहीं उन्हें भारतीयों के प्रति एक नर्म दिल का एक या कोई प्यार देखने को मिल रहा है। तो आइए इसी बारे में जानते हैं हमारे सहयोगी अब्बास से कि वो क्या कहते हैं। जी अब्बास, बताइए। जी शिवानी, जिस तरह से देखा जा रहा है, आपने कहा कि कहीं न कहीं खिंचाव है एक भारत के प्रति, तो बिल्कुल ज़ाहिर है क्योंकि आज से 70 72 साल पहले का अगर देखा जाए तो वो भी हमारा एक अभिन्न अंग रहा है। और तो कहीं न कहीं वो खिंचाव देखने को मिल रहा है। और जहाँ तक रहा तो एक इंसानियत के ख़िलाफ़ वाली बात जो है वो पाकिस्तान हरकत कर रहा है, लगातार नापाक हरकत जो उसकी हो रही है, तो इससे कहीं न कहीं इंसानियत शर्मसार है और जिसको लेकर वहाँ के युवाओं में गुस्सा है और वो गुस्सा ज़ाहिर कर रहे हैं। तो लगातार ये हरकतें जो हैं वो कब तक बर्दाश्त की जाएंगी। और अंदर की बात अगर पाकिस्तान के लिए ले जाए तो खुद के कंडीशन उसका बहुत अच्छा नहीं है। अंदर का इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए या उसके अंदर जो वहाँ पे रह रहे हैं लोग, उनके साथ जो प्रॉब्लम्स है, तो कहीं ना कहीं वो उससे भी ऊब चुके हैं। और भारत के प्रति कहीं ना कहीं झुकाव है, अगर भारत के प्रति ही इसको मान लीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं वो अभी अंग हमारा रहा था पहले भी। और दूसरी बात अगर ले लीजिए तो जिस तरह से कायराना हरकत पाकिस्तान ने की है, तो इसके खिलाफ पाकिस्तान में गुस्सा भी है, जिसको वहाँ के युवा दिखा रहे हैं और प्रदर्शन कर रहे हैं उसका। श्योर। जी, तो बस मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरह से उस फ़ोटो में जिस तस्वीरें जैसे वायरल हो रही हैं, तो कहीं न कहीं पाकिस्तानी प्रधानमंत्री तो इसे सिरे से नकार दिया है कि हमारी तरफ से ये आतंकवादी गतिविधियाँ नहीं हुई हैं। तो आपको क्या लगता है कि क्या वो इस बात पे कोई एक्शन लेंगे? क्योंकि पाकिस्तानी ही आगे बढ़ के हिंदुस्तान के प्रति अपना प्रेम दिखा रहे हैं। जी, ये तो बिल्कुल सही कहा आपने कि जिस तरह से वहाँ हो रहा है, लेकिन नकारा जाता रहा है, ये कोई आज की बात नहीं है। पाकिस्तान के जो भी प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे रहे हैं, हमेशा से जो भी गतिविधियाँ भारत के खिलाफ हुई है उसको वो सिरे से नकारते रहे हैं। ये पाकिस्तान की आदत रही है, वो हमेशा से ये काम करता आया है। और देखने वाली बात ये होगी अभी कि अभी जो वहाँ के कंडीशन हो गए हैं, युवा जो वहाँ सरकार के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, आतंकवादी हमले के खिलाफ जो प्रदर्शन कर रहे हैं, तो सच में ये निंदनीय है। और वहाँ जो प्रदर्शन हो रहा है, ये सरकार के, वहाँ की सरकार के ऊपर एक करारा थप्पड़ कहिए इसको, ये मुंहतोड़ जवाब है ये। शिवानी। जी, तो ये बात तो बिल्कुल सही कहा बस आपने कि कहीं न कहीं वहाँ के युवाओं ने जिस तरह से आगे बढ़ के ये तस्वीरें वायरल की हैं, तो वहाँ की सरकार के लिए एक बहुत ही करारा थप्पड़ बोले या जवाब बोले, बहुत सही है। तो मैं शिवानी सक्सेना आप सबसे अलविदा लेना चाहूँगी, लेकिन जाने से पहले हमारे फ़ेसबुक, ट्विटर सारे पेजों को लाइक करें और हमसे जुड़े रहें और देखते रहें न्यूज़ 11। नमस्कार।